बस तो हो नहीं भाई ऑफिस बैठ देने का मैं टैप नहीं कोई मैंने वैसे ही कमाया जाके कर दे कर नजर लगे दिखा ऑफिस देगा तो ये बात ना और 10 मिनट के रेडी लगा चुप कर वो बात तेरे को नहीं डाला वाला की थी क्या बनने यार साला समझ सारा कौन है सारी हमारे इधर कर ले भाई कितना हो गया इधर रात रात छोड़ और तो तीन दिन है तीन यार दुकान पे जाने का नहीं साथ में मसाला खाना चाहिए जाना ये पकाए नहीं खा रहा है और क्या क्या दे तीन दिन डबल ओ बता उतर या आ गया हुआ क्या छह पर निकल गया गाने की वीडियो निकल गया कितना पड़ गया होना चाहिए
कोई नहीं राकेट चलाना चाहता आप नहीं जाओ हां सही नहीं काची पटे ये पाकिस्तान है चलता ये कमजोर है पटे आइए के पहनने आता हां कपड़े ले अपन थोड़ा तरीका इन छेद है और वाट दलाया वाले बकेट आ देना हां बड़ी चोड़ी बनी हुई है तो बढ़िया बना ये टिकट लाया ने वो ठोक क्या है बोल लाया है वो ठोक क्या है जरा कटाया है वो ठोक क्या है फिर तो वेल्डिंग रोड छोड़ गई भी नहीं गए सही है वापस वापस पेन पावे दे पेन नहीं मेरे को रात के कमरे आकर चलाने नहीं तो रनवा से लेना दो आना है यहाँ पे कार आज कोई चाहिए ये ना कार है डायरेक्ट नहीं जाएगा आज कोई चाहिए आज वो कोई चाहिए डायरेक्ट ना जाएगा ट्राई कर हां ये या कुत्ता हां ये सारे जिक्र दिखा ये आया करो तो मशीन यार ये जो बिरयानी अरे आई नो यो बहुत हार्ड है यो उससे अड़े वाली आप ये जी ले बस ये यार ओए एक्स वाई किसका वेट लेके डिस्टार्ट डाल रहे हैं हां सवाद आया ड्रामे का तुम्हारे साथ चलेगा आज देखो ये जो करना है बड़े किस्ता पे किस्ता पे है शुरू तो वेट थोड़ा सा बता सीरी फोड़ के ये पर जे मोबाइल कार्ड ला साथ दे बफर दे पहले हां हेलो हेल्पर दे हेल्पर कटे साल हेल्पर खराब हो गया ये तो नहीं पता मोबाइल याद कर दे ऑपरेटर मोहम्मद असीम एक खल लिया मैंने एक लपे डब्बा रखो है बाकी ले अंदर हां पर उस ट्रेन थ्रू क्लास ये कर देना चले हेल्पर पुठा मंडी पे आटा है हो जाएंगे हां मैं सील दे पहले साथ यार हेल्पर दे उड़ा बोले यार कलर पाता है मान के ये तो हेल्पर ही है नहीं मैं घर दौरा के नहीं घर तक ना गया नहीं मैं ना आया घर वाला है मेरी शक्ल नहीं मगा है कोई ना करा अच्छा उन्होंने तो मेरे दोनों बुलाने डाल साल मोड़ चले वैसे पहले उस साइड से फिर भाई सब करें यार खाली थोड़ी नहीं रखती है लगा और ये लगे हां करे हाथ थोड़ा पीछे करे थोड़ा लगा यार पापा मैं जाता था कैमरा धरी पर कर सी मैं स्थान में चाहूंगा ना YouTube पे चढ़ना खुदा आ ना मुझे ये नहीं YouTube पे आसे समझे ये गाले बेचारा वीडियो ठीक है खुदा आ यार ओ तू चिड़े ये तू निकले ना भाई तू चिड़े ये तू निकले लाग बंदा सकाते ना कमल बहा के चौकी दे चावल दे हेलो अच्छा पेट गया ना तेल तो बगैर गलत बगैर लावना नहीं होगा कहते बंदे को निकलता नहीं है तो यहाँ भूखा मरेगा ये मैं कुछ नहीं किया यार ओ गरीब समझ ना बना खराब होसी सांस ले जो बाहर निकल गई है अभी तक निकला नहीं है अच्छा बावड़ी उठा गई मोड़ यार कड़ा उठ के जाती है यार मैं गाना चाह रहा
Made in Pakistan. What is God? अपने ऐसे करना जी। सारी टाइम पे बहुत साइड लगी तो थे घूम नहीं बात। छाड़ दे उस। बच्चे दियाल की दे डाउन पे पाई जाला चल वे आयर गरीब कोई गरीब ना भाई नहीं आ गया अरे तो डोर कौन दई शायद पता होवे जनो अरे कोई नहीं खुले ने के भाई ने ताले लगे हुए ने ओदी कूलिंग इतनी है दिया भी ताले नहीं खुल रही मशीनें खड़ी हुई हैं बड़ी बड़ी जगह है मैं तारा रात मशीन अंदर खड़ा है कर आजकल गर्मी का मौसम है हां मशीन बहुत सोहनी है बाहर वाया मेरे कुआरे हाथ ना फेट होई है ते विक दे नहीं ना रेड जंगा पिंडे बैठे होंगे खल्ला मारने नहीं बाहर रैंप पे कलाई आदवा के दो निक्के काटे साड़े मत लग गया आदवा एक अच्छा अच्छा इतना सीधी का साथ किने सीधी करे अरे पीछे आवाज छोड़ दो पीछे आवाज पीछे कचा ओए मार गया तो चाहते चाहते चलो ओ बाला ना मारे चल मार अच्छा निक्के थोड़ी चाल है ओ निक्के थोड़ी चाल है सबरे हां हां वो तो चाह गया हां चल बैठ चल मार वो तो चाल सर मार अच्छा मत गाय बैठा साजे जो तो लेता नहीं तेरे कितने रो रहा है अरे बढ़ दी तो मैं तो आया थोड़ा लेता उतर जाए हाथ में दे सामने मेरे साइड और बस उतर जा के बनने दे अच्छा दबा जा तले कर हां तो दबा हट मार लो मत ओए हां सही है आहिस्ता सही है नीचे सीढ़ी देखो तले कर अरे बस सही है ऐसा ठीक है की जरूरत है नहीं मारो एक दो शॉट मारो अपने को ताजी लाया तो बहुत लाया वो तो चाह के थोड़ी मारो हां पड़ी का बचत किया है ऐसा नहीं करो ना नहीं हो जाओ दे दे बचत हो गया तो देर रात ये समझ के बचत तो हो गया जब आप ऊपर कर ऊपर चढ़ा दे मारो कालू थक गया छोड़ दे बोल लो